बता दूं कि रनिंग से पहले किस तरह का एक्सरसाइज करें कि आपका शरीर में दर्द ना हो। अब देख सकते हैं एक्सरसाइज किस तरह करेंगे रनिंग से पहले। आइए आपको दिखाते हैं। अगर पेट में लग रहा है ना तो किस तरह करें। रनिंग जब करने लगते हैं तो पेट में दर्द ज़्यादा करने लगता है। तो आइए दिखाते हैं। इस तरह पहला नंबर इस तरह का लगेगा। नेक्स्ट इसको पकड़ के रहना चाहिए नहीं। अगर इस तरह लग रहा है पीछे तरफ दूसरा इस तरह इसको 90 डिग्री बना के रखना है और इसको पकड़ के रहना है। एक पीछे तरफ इस साइड में पकड़ना होगा। जो मत दोगे जब दूसरा इस तरह करना है। हो गया एक्सरसाइज के बाद आपको डिस मारना होगा जो पैर को स्टेपना बढ़ाता है, जो रनिंग से पहले करना होगा। इस तरह दूसरा इस तरह ऊपर देखना है, आसमान की तरफ ऐसे करना है। प्लीज़ मेरा वीडियो को देखना भाई, ताकि आपको एक्सरसाइज से जुड़े इंफॉर्मेशन वीडियो में मिल सके। अच्छा, अगर आपका पेट में लग रहा है ना तो इस तरह का एक्सरसाइज करें। पुशअप आपको पेट को दर्द को ख़त्म कर सकता है। और इसके बाद क्या करना है, लगभग 1 मिनट ऐसे करके रहेंगे। पेट का दर्द कम हो जाएगा। बस इसी दोस्तों, जब रनिंग करते हैं तो इस ये पैर के नीचे तरफ आपका दर्द होना स्टार्ट कर देता है। तो आप किस तरह का एक्सरसाइज करें जो दर्द ना करे। इसको यहाँ पे क्या सटाना है, मुँह सटाना है, ठीक इस तरह सटा के थोड़ा देर रहना है। नेक्स्ट पैर को इस तरह करें, इसी तरह फिर करें, सटाना है यहाँ पे। अच्छा, इस तरह करने से आपका ये पीछे तरफ जो दर्द करता है ना, इसका दर्द का इलाज भी ख़त्म हो जाएगा ऐसे ही। दोस्तों, आपको मेरा वीडियो किस तरह लगा प्लीज़ बताइएगा कमेंट बॉक्स में। रनिंग से पहले एक्सरसाइज करें। तीसरा एक्सरसाइज जो आपका सीन पेन ना दर्द हो, सीन पेन का बीमारी होता है आपका पैर में, तो इस तरह एक्सरसाइज करें। कम डाउन एक्सरसाइज। लगभग 10 बार का रिपीट लगाइए। और अब जब रनिंग करते हैं, रनिंग करना सुबह में स्टार्ट करते हैं तो आपका यहाँ पे सीन पेन होना लगता है। यहाँ पे मेरा भी हो रहा आज, वो एक्सरसाइज के उलट फिर एक्सरसाइज करने के कारण वहाँ पे सीन पेन होता है। तो सीन पेन कैसे हटाए, इस तरह का पैर
इस तरह करें लगभग 1 मिनट। ठीक, दूसरा इस तरह करें। पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। इस तरह आपको वीडियो MD सुलेमान ऑफिशियल फिजिकल में आपको मिलता रहेगा।